थे। ये अपने टाइम के बहुत ही खतरनाक शिकारी हुआ करते थे जिनका स्कल 6 फीट तक लॉन्ग होता था। इनके इस स्कल में 250 टीथ होते थे। मोसासॉरस के प्रेजेंट डे में सबसे क्लोजेस्ट लिविंग एनिमल्स मॉनिटर लिजार्ड्स है। मॉनिटर लिजार्ड पानी और सरफेस में रहने वाली चिपकली को कहते हैं, जैसे कोमोडो ड्रैगन। दोस्तों इनकी लेंथ 50 to 60 फीट हुआ करती थी, मतलब इनका भी साइज तकरीबन मेगलोडॉन जितना ही हुआ करता था। वैसे इन दो एनिमल्स का कभी भी इनकाउंटर नहीं हुआ क्योंकि ये दोनों अलग अलग टाइम पीरियड में एग्जिस्ट करते थे। दोस्तों आज से 66 मिलियन साल पहले जिस एस्ट्रॉइड से डायनासोर्स खत्म हो गए थे, ये भी इसी एस्ट्रॉइड के इम्पैक्ट से क्लाइमेट में चेंज होने की वजह से इस दुनिया से खत्म हो गए। नंबर 4 सार्कोसुकस। दोस्तों सार्कोसुकस अब तक की तमाम क्रोकोडाइल के मुकाबले क्रोकोडाइल की सबसे बड़ी नस्ल हुआ करती थी। इस क्रोकोडाइल की लेंथ 36 to 40 फीट तक होती थी। इसका मतलब इनका साइज स्कूल बस के बराबर हुआ करता था। इनके ज्यादा